दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं Oppo A38 मोबाइल में आप रिंगटोन को कैसे चेंज कर सकते हैं, यानी कि न्यू सॉन्ग लगा सकते हैं। आप कोई भी रिंगटोन लगा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सेटिंग को ओपन करेंगे। ओपन कर लेने के बाद यहाँ पे नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही यहाँ से आपको रिंगटोन दिख जाएंगे, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपको अलाउ कर देना है। अलाउ कर लेने के बाद यहाँ से आप कोई भी रिंगटोन लगा सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।